बैक टू माई चैनल एंड वीडियो। तो गाइस आज हम बताने वाले हैं चिड़िया के बच्चे हमारे घर में। तो ये सवेरे से मोबाइल में लग गई। तो गाइस यही बता दी चिड़िया बच्चे कहाँ है। चल मोबाइल शोर सवेरे सुबह से मोबाइल। तो देखा जाए चिड़िया बच्चे कहाँ हैं। तो हम लोग चल रहे हैं। और मुझे बहुत डर लग रहा है, कहीं उसको कुछ होगा तो कुत्ते आए पे घूमते रहते हैं। और एक तो बेचारी घूम नहीं पाती। ये देखिए गाइस, ये चिड़िया बच्चा है और एक तो पता नहीं कहाँ गुम हो रहे सब। वो चिड़िया के मम्मी पापा उसको ढूंढ रहे हैं। कहाँ है चिड़िया के मम्मी पापा, दिखाते हैं हम आपको। वो थी वो चिड़िया मम्मी पापा। और ये शायद खा लिए हैं, पता नहीं। वो उड़ जाती थी ना, पता नहीं कहीं चली गई होती यार। इसको ढूंढना है यार। आ रहा था कितना चल उड़ जाती तो उड़ते कहीं चली गई होती। अरे यार मुझे डर लग रहा है। इतनी वाली गाइस, ये वाली नहीं उड़ पाती। ये थी इतनी सुंदर है ये वाली, यही नहीं उड़ पाती। ये ऐसे देख रही है मेरी तरफ। ऐसे ही नहीं उड़ पाती। तो यहाँ पास हमारे चिड़िया बच्चे हैं। बस 3 थे, एक को पता नहीं कोई ले गया था, वो तो उसकी डेथ हो गई। और दूसरा पता नहीं यार, यहीं का पता नहीं कहाँ चला गया। तो गाइस पता नहीं कहाँ चले जाए यार। गुस्सा आ रही है। इतनी भाई इतनी प्यारी, ये देखिए आप देख सकते हैं इतनी प्यारी चिड़िया बच्ची है। कहाँ दिख भी रहा है उसमें? और इसके मम्मी पापा उसको सो जाए, जो सो गई है। नहीं कहीं उड़ सकती थी ना वो, तो उड़ते कहीं कहीं होगी। तो गाइस हम यहाँ पास आ रहे हैं देखने। तो यहाँ पास तो दिख नहीं रही है वैसे गाइस वो चिड़िया। वो तो घोंसला बनाई जाए, कहाँ गई होगी यार चिड़िया बच्ची। गाइस मैं चारों तरफ कैमरा घुमाता हूँ, आप तो कहीं दिखी तो बताना। कहाँ? हाँ अभी हाथ पे ली थी पत्ती। हाँ ली तो थी वो ना, वो वाली गाइस, वो वाली चिड़िया घोंसला बनाने के लिए। वो कुएं में बना रही है क्या? वो रही ये गाइस, ये वो उड़ गई, वही घोंसला बनाने जा रही है। और हमारे पता नहीं कहाँ चली गई चिड़िया बच्ची। तो गाइस आप तो कहीं मिले तो हमको बता दीजिएगा। कि कोई बाज आज खा लिया हो। हट हट बाज यहाँ कैसे आ जाएगा। मुझे पता नहीं। बस 3 थी, एक तो डेथ हो गई, दूसरी पता नहीं कहाँ चली गई। तो हम लोग चलते हैं अब अपने घर। गाइस वाली बड़ी सीधी चिड़िया है, देखिए। कुछ हो गया तो यार उसको। पता नहीं ये रोने लगी, पता नहीं कहाँ चली गई यार। तो गाइस आप तो पता ही चल जाए हमारी चिड़िया। तो कुछ होते नहीं जाने। तो गाइस ये थी चिड़िया, ये निकाल ली अपने हाथ में ले लिया। तो ये थी गाइस, ये अपने हाथ में ले ली था ये मेरी पुट्टी। तो आप तो ये ब्लॉग अच्छा लगा होगा तो लाइक कर देना, चैनल पे ना हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलता है नेक्स्ट व्लॉग में। बाय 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 बाय। मैं चिड़िया को देखे होंगे तो प्लीज हमको बताइए।